हेलो एवरीवन, माय सेल्फ जया अग्रवाल, असिस्टेंट प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस फ्रॉम SPCGC अजमेर। दिस इज पेपर फर्स्ट ऑफ बीए पार्ट फर्स्ट, फाउंडेशंस ऑफ पॉलिटिकल साइंस। एंड इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट पॉलिटिकल कल्चर। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पॉलिटिकल कल्चर, डिफरेंट डायमेंशंस एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ पॉलिटिकल कल्चर वी आर गोइंग टू स्टडी। एंड सो लेट्स स्टार्ट। It was only in the 1960s that the concept of political culture became a partly modern political analysis. This term has been popularized by the American political thinkers. Meaning we can see here that political culture consists of attitudes, beliefs, values and skills which are current in an entire population, as well as those special possibilities and patterns which may be found within separate parts of that population. Political culture is composed of attitudes, orientations which people in a given society develop towards objects within their political system. So this was the meaning. Next one is dimensions. So three dimensions are there. First one is cognitive, second one is affective, then third one is evaluative. So the cognitive orientations imply the knowledge people have about objects within their political system. The affective orientation refer to their feelings about them, and feelings either of attachment and involvement or of rejection. And the evaluative orientations indicate their judgments on them, involving the use of values, information and feelings. Next one is different kinds of political culture. So there are four types of basically three kinds of political cultures are there, but some thinkers consider it as it there are four kinds of political cultures. So one by one we can see them. First one is parochial political culture, where the people have no understanding of the national political system, do not possess any tendency to participate in the input processes and have no consciousness of the output processes. Such a type of political culture is called parochial political culture, and African tribes and Eskimos fall in this category. Such a type of people have no role to play in the political culture. Second one is subject political culture. This type of political culture is found in the subject countries and monarchies. There are the people who are aware of the governmental system, whether they like it or not. They also know the role of the government regarding lawmaking, enforcement of laws and tax collection, etc. In this type of culture, people are not taught to participate in the input functions. Sometimes they are not allowed to do so, so the people find it difficult how to influence the working of the political system. Third one is participant political culture, and in this type of political culture, people are quite keen to participate in the political system and influence its working. They are always busy making reasonable demands on the political system and are involved in the making of decisions. They develop a particular attitude towards the political system. Political parties and pressure groups fall in this category and decide for themselves what role they can play. And last one is political subculture. It is not necessary that all the groups of particular country may be equally advanced. Some may be more advanced while others may be less advanced. Therefore, those groups who are more advanced develop a participatory culture while others may still retain subject or parochial culture. This is due to the reason that in many countries of the world there are different ethnic groups. Differences in political culture amongst them develop due to the difference in education, political training, economic and social background. Therefore, the backward develop a political subculture of their own. तो आज हम लोग बात कर रहे हैं राजनीतिक संस्कृति के बारे में। राजनीतिक संस्कृति, जिसके बारे में ये माना जाता है, पहली बात इसके अंतर्गत ये आ जाती है कि यह एक आधुनिक अवधारणा है, और 1960s का जो डेकेड था, एट दैट टाइम ये वाली जो राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा है, ये ऑलमोस्ट उस टाइम के लगभग ये विकसित हुई थी। अमेरिकन पॉलिटिकल थिंकर्स मेनली थे जिन्होंने इस कॉन्सेप्ट को विकसित किया था। तो सबसे पहले हम लोग राजनीतिक संस्कृति का मीनिंग देख लेते हैं। राजनीतिक संस्कृति ये है हमारे जो एटीट्यूड्स होते हैं, हमारी भावनाएं हैं, विश्वास हैं, मूल्य हैं,
हमारे जो स्किल्स हैं उन सब से मिलकर हमारी राजनीतिक संस्कृति का निर्माण होता है। और जो राजनीतिक संस्कृति है इसके अंतर्गत मुख्यतः हमारे ओरिएंटेशंस आ जाते हैं। ओरिएंटेशंस मतलब हमारे झुकाव आ जाते हैं, हमारी उन्मुखता आ जाती है, हमारे एटीट्यूड्स आ जाते हैं, जो कि एक निर्देशित समाज के अंतर्गत डेवलप होती है। और यह जो राजनीतिक संस्कृति होती है इसका जो विकास होता है राजनीतिक व्यवस्था की तरफ होता है। इसका अर्थ होता है जो राजनीतिक संस्कृति है इसके अंतर्गत हमारी भावनाएं, आवेग, संवेग, विचार, मूल्य, ये सभी मिलकर राजनीतिक संस्कृति का निर्माण करती हैं। इसके बाद में इसकी थ्री डायमेंशंस आ जाते हैं। डायमेंशंस हम लोग देख सकते हैं, दिशाएं या आयाम हम लोग इसको कहते हैं। तो तीन प्रकार के इसके आयाम होते हैं। फर्स्ट आ जाता है कॉग्निटिव, सेकंड आता है अफेक्टिव एंड थर्ड आता है इवेल्युएटिव। कॉग्निटिव मतलब संज्ञानात्मक या ज्ञानात्मक, अफेक्टिव मतलब भावात्मक, इवेल्युएटिव मतलब मूल्यांकनात्मक। तो सबसे पहले हम लोग देख लेंगे कि जो संज्ञानात्मक या ज्ञानात्मक क्या होता है। तो जैसा कि हमें नाम से ही पता चल रहा है, ज्ञान, ज्ञान मतलब हमें हमारा जो राजनीतिक व्यवस्था है उसके अंतर्गत सभी चीजों का हमें नॉलेज होना, दैट इज ज्ञानात्मक। अफेक्टिव आ जाता है, अफेक्टिव ओरिएंटेशन मतलब कि ये भावात्मक होता है। भावात्मक मतलब इसके अंतर्गत किन्हीं भी चीजों को हम लोग अपनी भावनाओं से हम लोग उनको देखते हैं। ये जो भावनाएं होती हैं ये चाहे हमारी राजनीतिक व्यवस्था के साथ में जुड़ाव की भावना हो या उससे हमारी सेपरेशन की, अलगाव की भावना है, लेकिन यहाँ हम हर चीज को अपनी भावनाओं से आंकते हैं। और थर्ड आ जाता है इवेल्युएटिव। आ जाता है इवेल्युएटिव होता है मूल्यांकनात्मक। मूल्यांकनात्मक होता है जिसके अंतर्गत हम हमारी मूल्य, सूचना, भावनाएं आदि के आधार पर किसी भी चीज का हम लोग जजमेंट करते हैं। तो तीन प्रकार का हो गया, संज्ञानात्मक मतलब ज्ञान के आधार पर, अफेक्टिव मतलब हमारी भावनाओं के आधार पर, इवेल्युएटिव मतलब जिसके अंतर्गत हम लोग किसी चीज का मूल्यांकन करते हैं। इसके बाद में आ जाता है डिफरेंट काइंड्स ऑफ पॉलिटिकल कल्चर, राजनीतिक संस्कृति के यहाँ पर प्रकार आ जाते हैं। तो पहला आ जाता है पैरोकियल यानी पैतृक राजनीतिक संस्कृति आ जाती है। जो पैतृक राजनीतिक संस्कृति होती है इसे, ये बिल्कुल आपके सिंपल क्लियर है कि इसके अंतर्गत लोगों को राजनीतिक व्यवस्था या उससे जुड़ी हुई किसी भी ये जो उसके एस्पेक्ट्स होते हैं, पक्ष होते हैं, ना तो उनका उनको उसके बारे में कोई भी ज्ञान होता है, ना उससे उनका कोई भी लगाव होता है, ना ही वो उसके अंतर्गत किसी भी प्रकार की सहभागिता निभाते हैं। ये जो होता है इस तरीके का बिल्कुल एक उदासीन जीवन जिसमें आपको राजनीतिक व्यवस्था का ज्ञान भी नहीं है, उससे आपका जुड़ाव भी नहीं है और उसमें आपकी सहभागिता भी नहीं है, इसे हम लोग पैतृक राजनीतिक संस्कृति कहते हैं। और इस तरीके की राजनीतिक संस्कृति है ये जो अफ्रीकन जनजातियां हैं और जो एस्किमोज हैं इनके अंतर्गत हम लोग देख सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर जो लोग होते हैं इस राजनीतिक संस्कृति के लोग, उनको राजनीतिक व्यवस्था में सहभागिता का कोई भी वहां पर हमारे अर्थ नहीं रह जाता है। दूसरा आ जाता है सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर। आ जाता है सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर जिसके जो हम लोग देख सकते हैं जितने हमारी राजतंत्रात्मक व्यवस्थाएं हैं वहां पर हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पर जो लोग होते हैं वो गवर्नमेंट के बारे में जागरूक होते हैं, राजनीतिक व्यवस्था के बारे में जागरूक होते हैं, नो मैटर वो उसे पसंद करते हैं या नहीं करते हैं। वो लॉ मेकिंग को जानते हैं, कानून के निर्माण को जानते हैं, कानून के लागू करने की व्यवस्था के बारे में जानते हैं, टैक्स का जो कलेक्शन है इन सब के बारे में वे जानते हैं। लेकिन यहाँ पर कमी होती है कि वो इन सब बातों को जानते हुए भी वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। पहली बात तो ये है कि वो खुद पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, और दूसरी बात इसके अंतर्गत ये आ जाती है कि कभी उनको इस तरीके का अवसर भी उनको नहीं दिया जाता है या दे आर नॉट अलाउड टू डू सो, उन्हें ऐसा करने की अनुमति नहीं होती है। तो यहाँ पर जो लोग होते हैं, जो सब्जेक्ट होते हैं, पब्लिक होती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उनको एक डिफ़िकल्टी आती है टू इन्फ्लुएंस द वर्किंग ऑफ द पॉलिटिकल सिस्टम, कि वो उसको कैसे प्रभावित करें। थर्ड आ जाता है पार्टिसिपेंट पॉलिटिकल कल्चर। आ जाता है बेस्ट एग्जाम्पल है पॉलिटिकल कल्चर का, जिसके अंतर्गत लोगों को राजनीतिक व्यवस्था का ज्ञान भी होता है, वो उसे भावनाएं भी अपनी रखते हैं और मूल्यांकन भी वो अपने आधार पर उसका कर सकते हैं, और इसके अलावा वे उसमें पार्टिसिपेट भी करते हैं, सहभागिता भी निभाते हैं। तो ये जो पार्टिसिपेंट वाली पॉलिटिकल कल्चर है ये पैरोकियल से बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे लोगों को राजनीतिक व्यवस्था की जानकारी होती है, भावनाएं भी रखते हैं और मूल्यांकन भी कर सकते हैं, और इसके साथ ही वो उसमें पार्टिसिपेट भी करते हैं। लास्ट आ जाता है पॉलिटिकल सब कल्चर। आ जाती है राजनीतिक उप संस्कृति आ जाती है। तो कुछ विचारक हैं ये इसे राजनीतिक संस्कृति का प्रकार मानते हैं, कुछ हैं जो नहीं मानते हैं।
तो जो एक हमारी पर्टिकुलर कंट्री है, जो जिस कंट्री की हम लोग बात करते हैं, वहाँ पर कुछ लोग होते हैं जो आपके एडवांस्ड हो सकते हैं, विकसित हो सकते हैं, कुछ कम विकसित हो सकते हैं, कुछ उनसे भी कम विकसित हो सकते हैं। तो जो ज़्यादा एडवांस्ड जो लोग होते हैं वो अपनी खुद की राजनीति संस्कृति विकसित कर लेते हैं। इसी तरीके से जो बैकवर्ड होते हैं, जो पिछड़े हुए जो लोग होते हैं या पॉपुलेशन वहाँ की होती है, तो वो खुद की अपनी राजनीतिक उप संस्कृति विकसित कर लेते हैं। तो इस तरीके से एक ही एरिया में या एक ही कंट्री में रहते हुए आपकी अलग अलग राजनीतिक उप संस्कृतियाँ विकसित हो जाती है। कारण क्योंकि यहाँ पर आपके एजुकेशन में, शिक्षा में, राजनीतिक आपकी ट्रेनिंग में, आपका जो आर्थिक और सामाजिक जो आपकी पृष्ठभूमि है, इन सब में आपके काफ़ी ज़्यादा अंतर पाया जाता है। इस अंतर के कारण से एक ही जगह पर रहते हुए भी अलग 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 समूह की अलग अलग राजनीतिक उप संस्कृतियाँ विकसित हो जाती हैं। और जब ये आपस में एडजस्ट नहीं कर पाती हैं, देन वहाँ पे थोड़ा सा जो मैटर है वो क्रिटिकल हो जाता है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे फ्रॉम माई साइड। थैंक यू वेरी मच।